वेलकम बैक टू माय चैनल शालू अविशा लाइफ स्टाइल। सो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ रेफ्रिजरेटर की, मीन्स फ्रिज की, जो कि है हायर कंपनी का। सो हायर एलजी और सैमसंग ऑलमोस्ट सिमिलर ही इनमें सारी चीजें हैं, थोड़ा बहुत चेंजेस है, लेकिन ये जो फ्रिज है गाइस, इसका जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो है 195 लीटर। तो अगर आपकी 3 to 4 मेंबर्स और 5 मेंबर्स तक की फैमिली है, सो यू कैन गो फॉर इट। तो इसकी स्पेशलिटीज मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ उसके बारे में। ये 4 to 5 रेटिंग स्टार की जो इसकी रेटिंग है, 4 स्टार रेटिंग। और इसका जो इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन है वो बहुत ज्यादा कम है गाइस। वो अभी मैं आपको डिटेल में जब दिखाऊंगी तो आपको पता चल जाएगा। एंड सबसे जो मैंने इसकी प्लस पॉइंट मैं आपको बोलूं कि वो ये है कि इसमें जैसे हम ऑलमोस्ट सभी फ्रिजेस में देखते हैं कि जो स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो नीचे एक बकेट होती है एंड उसके ऊपर 2-3 और बने होते हैं, है ना। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें आपको टफिन ग्लास के आपको 4 बास्केट मिलते हैं, प्लस आपका एक आइजिंग वाला अलग है। सो स्टोरेज कैपेसिटी जो है ना वो बहुत ज्यादा है और प्लस इसका रेटिंग स्टार बहुत अच्छा है। ये आपका लो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन लेता है। सो ये 2 प्लस पॉइंट लगे। प्लस एक जो मेन इम्पोर्टेंट जो मतलब मैंने नोटिस किया कि दशहरा की सेल चल रही थी, तो तब मैंने इसको जो है परचेज किया था, तो इसलिए मुझे ये बहुत ज्यादा ऑफर पे मिला। इसका जो प्राइस है गाइस वो है 18,500 रुपीज, बट ऑफर प्राइस में ये मुझे अंडर 13,000 ही मिल गया है। एंड अंडर 15,000 तो नियर अबाउट 13,000 के आसपास ये मुझे मिल गया है, जो कि बहुत अच्छी डील हुई। और अभी दिवाली पे फिर से 1-2 दिन में सेल चलने वाली है। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं, फ्रिज हो गया, वॉशिंग मशीन हो गया, या कोई भी चीज, तो आप परचेज कर सकते हैं। और अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाती हूँ आपको इसके फीचर्स। तो ये देखिए गाइस, ये कुछ इस तरीके के कार्टून कार्टन में जो है हमें ना रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे बाहर भी लिखा हुआ है 4 स्टार रेटिंग, और जो चीज़ें अंदर उसके लेबल है वो बाहर भी है, और सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है। प्लस ये आपका बिलिंग का जो है वो ये बाहर भी है और अंदर भी आपको मिल जाएगा इसका बिल्स वगैरह। और ये है आपका वारंटी कार्ड, जो कि जिसपे कि लिखा हुआ है कि वो जो इसको ही देख के वो जो है सही होगा। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है गाइस, मेड इन इंडिया है। मैन्युफैक्चरिंग डेट है इसकी आपकी सितंबर 2020 में ये मैन्युफैक्चर हुआ है। और ये न्यू मॉडल है जो सितंबर 2020 में मैन्युफैक्चर हुआ है। सो वर्ड्स नंबर 1 है। और इधर भी ये सेम जो है लेबल्स वगैरह सारी डिटेल यहाँ पे लिखी हुई है कि ये कहाँ पे मैन्युफैक्चर हुआ है, कौन सी कंपनी, मतलब जगह कहाँ पर है। और इसमें सारे तरीके लिखे हुए हैं कि किस किस तरीके से आपको जो है इसको रख के लाना है, मतलब कोई भी इसमें वो ना हो ताकि ये जो है खराब हो जाए। तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें मंगाई है, मैं धीरे धीरे करके आपको सारी चीज़ें शेयर करूँगी। तो चलिए इसको जल्दी से ओपन करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। सब देख सकते हैं ये मैं आपको दिखा रही हूँ। इसमें आपको मेरे हैंड्स भी दिख रहे होंगे। मिरर फिनिशिंग के साथ है। टफिन ग्लास का ये पूरा ऊपर से मिलता है, और किसी भी ब्रांड के फ्रिज में आपको नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। 4 स्टार रेटिंग में है, ठीक है। 130 यूनिट पर ईयर ये कंज्यूम करेगा। प्लस इसका 195 लीटर की कैपेसिटी है। वर्ड्स नंबर 1 इसका ये लिखा हुआ है, ये सारी चीजें इसमें लिखी हुई है। 10 ईयर्स की वारंटी है, ठीक है। और कंप्रेसर वारंटी है 10 ईयर्स की, और 1 ईयर की इसकी जो वारंटी होती है हमारी वो है। और ये आप देख लीजिए, आपको मैं भी दिख रही होंगी। तो ये टफिन ग्लास की फिनिशिंग के साथ है। चलिए, ये इसका एक बढ़िया सा हैंडल हमें मिलता है। तो ये देखिए गाइस, ये बढ़िया सा हैंडल आपको मिल रहा है यहाँ पे, काफी बड़ा है। यहाँ पे आपको एक लॉक मिल रहा है जिससे कि आपको की से इसको लॉक कर सकते हैं। तो चलिए इसको खोलकर मैं आपको दिखाती हूँ।
की बात करेंगे तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे ना तो इसकी ऑटोमेटिकली जो है लाइट ओपन हो जाती है। तो ये मैंने अभी परचेज किया, इसलिए इसमें कोई सामान नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले में हम बात करें इस वाले बटन की, तो ये आपका आप जिस भी जैसे विंटर अब शुरू होने वाला है तो आप विंटर पे इसको कर सकते हैं। मैंने अभी ये विंटर पे किया हुआ है क्योंकि इतनी ज्यादा नीड नहीं है अभी फिलहाल, मौसम थोड़ा सही हो गया है। ये मानसून अगर है तो मानसून पे आप कर सकते हैं, समर पे है तो समर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप अगर इस वाले बटन को प्रेस करते हैं तो जो आपकी आइसिंग अंदर जो है बन जाती है वो ऑटोमेटिकली मेल्ट होके ट्रे में आ जाएगी, ठीक है। तो आपको मशक्कत करने की जरूरत नहीं है कि उसके लिए आपको अलग से मशक्कत करनी पड़े। सबसे नीचे की बात करते हैं पहले हम। यहाँ पे एक आपको टफिन ग्लास का ये बॉक्स मिलता है। इग्नोर द कंटेनर्स प्लीज। ये एक मैंने वाटर बोतल इसमें रख दी थी ताकि ये फ्रिज थोड़ा कूल रहे, ठीक है। तो ये टफिन ग्लास का आपको ये बड़ा सा स्टोरेज बॉक्स मिलता है जिसकी कैपेसिटी है आई थिंक 15 to 20 लीटर्स की इसकी कैपेसिटी है, काफी बड़ा है ये। और इसमें आप अच्छे से स्टोर करके रख सकते हो चीजें। सेकंड फिर आपको मिलता है टफिन ग्लास का नेक्स्ट, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड है, ये फोर्थ है और ये फिफ्थ आपका इस तरीके का मिलता है, ये भी टफिन ग्लास का है। तो टोटल अगर मैं इसकी बात करूं तो 1 2 3 4 5 एंड 6 हमारा ये जो आइसिंग वाला है ये हमारा 6 नंबर का है। तो टोटल 6 इसमें हमें पार्टीशन मिलते हैं जो कि अपने आप में बहुत ज्यादा है। आपने हर एक काफी सारे फ्रिजेस देखा होगा उसमें ना नीचे का एक बॉक्स मिलता है और एक ये हार्डली ये मिल गया, और प्लस ये जो हमारा एक ट्रे टाइप में होता है ये मिलती है। लेकिन इसमें आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 टोटल 6 इसमें मिल रहे हैं। तो ये चीज मुझे सबसे अच्छी लगी, तो एक ये भी रीजन था इसको परचेज करने का। और टफिन ग्लास के हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ये टफिन ग्लास के हैं, काफी स्टड मटेरियल है इनका, काफी अच्छा है। तो नेक्स्ट यहाँ पे ये बटन है ऑन ऑफ करने का। और इसमें एक और खास बात क्या है कि ये स्टेबलाइजर की आपको जरूरत नहीं है, इसमें ऑलरेडी जो है ये ऑटोमेटिकली चल जाता है ऐसे ही। यहाँ की अगर हम बात करें, सबसे पहले ऊपर वाले हिस्से की बात करते हैं। और इसमें साफ साफ मेंशन है अगर आप कोई भी वेजिटेबल रख रहे हो, कोई भी चीज अगर रख रहे हो, कोई भी चीज इन द सेंस कि खाने की कोई भी चीज है, तो उसको आप जो हमारे जिप लॉक वाले बैग्स होते हैं ना उसमें रख सकते हो, या इस तरीके की पॉलीथीन होते हैं तो उसमें रख सकते हो। जैसे ये टोमेटो है तो ये मैंने साफ करके अच्छे से और इस तरीके से पॉली बैग में इसको कवर कर दिया। तो इससे क्या होगा कि लंबे टाइम तक हमारे ऐसे ही रहेंगे, ठीक है। और जैसे कि ये मैंने थोड़ी सी सूजी थी तो इसको भी मैंने ऐसे प्लास्टिक के पॉली बैग में ही रख दिया है। ये सॉस की बोतल है, ये मेरा जैसे बेसन है तो ये खराब ना हो इसलिए इसको भी जो एक्स्ट्रा है उसको मैंने ऐसे पैक करके इसमें रख दिया है। तो सबसे पहले हमें ये इस तरीके का एक मिलता है और ये मैंने इसमें ही रखी हुई है। आइसिंग की 2 ट्रे मिली थी प्लस एक हमारा ये मिला था हमें। नेक्स्ट तो आप देख लीजिए ये टोटल हमें मिलती हैं 1 2, ठीक है, और 3 4 5 6, ठीक है। तो टोटल ये 6 मिलती हैं और 6 ही हमारे ये बॉक्सेस हैं, ठीक है। सारे टफिन ग्लास के हैं और 6 बॉक्सेस हैं, आप देख सकते हैं। तो ये स्टोरेज काफी अच्छा है और हाइट भी फ्रिज की काफी अच्छी लगी मुझे, काफी बढ़िया है। तो इसकी आपको ऑन करने का तरीका यही है कि आप जब आ जाए आपके घर पे तो 1-2 घंटे हमें ऐसे ही छोड़ना है, उसके बाद हमें 1-2 घंटे के लिए इसको ऑन करके छोड़ देना है और देन हमें इसको अपने फूड आइटम्स को स्टोर करना है, ठीक है। तो ये फ्रिज मुझे बहुत पर्सनली अच्छा लगा। एक तो टफिन ग्लास का वर्क है प्लस काफी स्टड मटेरियल है, काफी अच्छा स्टोरेज है और मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि लेस जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन है वो है। जितने ज्यादा स्टार होते हैं उतनी ज्यादा आपकी इलेक्ट्रिसिटी सेव होती है और मोर स्टार्स मोर सेविंग, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। और सबसे अच्छी बात इसमें 1 आवर आइसिंग टेक्नोलॉजी है। मैंने अगर आप मतलब 1 आवर इसमें लिखा हुआ है लेकिन ना हाफ आवर में ही आपकी आधे से ज्यादा बर्फ जो है ना उसमें अच्छे से जम जाती है। तो ये काफी इसका अच्छा एक प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं इसमें अगर आप परचेज करना चाहते हो। और हायर कंपनी वर्ल्ड की बेस्ट कंपनी है गाइस। तो अगर आप परचेज करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और प्राइस मैंने बता ही दिया कि ये मुझे पड़ा था, प्राइस मैंने आपको गाइस बता ही दिया, ये मुझे पड़ा था 18,500 रुपीज इसका प्राइस है। बट ये मुझे सेल में पड़ा था तो
13,000 के अराउंड ये मुझे पड़ा था। तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं। और देख सकते हैं आप, ये मिरर फिनिशिंग के साथ इसमें दिया हुआ है। तो या आप परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी गाइस। ये थी मेरी आज की रिव्यू वीडियो, अनबॉक्सिंग वीडियो। सो कैसी लगी आपको कमेंट करके जरूर बताना, और परचेज करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गाइस। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय गाइस। और हाँ, जल्दी ही वीडियो आने वाली है माय फर्स्ट यूट्यूब पेमेंट वाली। सो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो गाइस, और घंटी के बटन को दबा लो ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।